अरे आज तो बहुत गर्मी है, थोड़ा जूस पी लेती हूँ। ये तो बहुत गर्म है। एक काम करती हूँ, थोड़ी देर फ्रिज में रख देती हूँ, ठंडा होने के बाद पी लूंगी। बहुत ज्यादा प्यास लगी है, फ्रिज से ठंडा ठंडा पानी पी लेती हूँ। अरे जूस, क्या करूँगी पानी पी के, जूस ही पी लेती हूँ। बहुत यम्मी है ये तो। अरे ये तो खत्म हो गया। oh, no. इसमें पानी भर के रख देती हूँ। oh, no, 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 no. किसी को पता ही नहीं चलेगा। हो गया होगा जूस ठंडा, पी लेती हूँ अब। इसमें तो पानी है। अनाया, लगता है मम्मी को पता चल गया, बाहर भाग जाती हूँ।